एक दिन एक लड़का अपनी बाइक की सफाई करने के लिए समुद्र लेके जाता है, लेकिन स्पीड बढ़ने के कारण उसकी बाइक समुद्र में गिर जाती है, जिसके कारण वो लड़का बहुत ज्यादा दुखी हो जाता है। समुद्र से बाहर निकलने के बाद अपनी बाइक को खोज रहा होता है। तभी समुद्र से काला कलर का कुत्ता बाहर आता है और वो आदमी दौड़कर उस काले कुत्ते के पास जाता है। वो कुत्ता उसे बोलता है, अरे बालक डरो मत, क्या तुम ही वो लड़के हो जिसने अपनी रेड कलर की ये वाली रोल्स रॉयस नीचे गिरा दी थी? अरे नहीं, मेरी तो एक सस्ती सी स्प्लेंडर थी जो समुद्र के नीचे गिर चुकी है। अच्छा, तब तुम मुझे ईमानदार लगते हो, ये मैं रोल्स रॉयस तुम्हें देना चाहता हूँ। फिर वो लड़का बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और अपनी रोल्स रॉयस लेकर घर की ओर चला जाता है। फिर सामने में थार वाला सब देख रहा होता है। फिर थार वाला सोचता है कि मैं भी अपना